क्या आप जानते हैं कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो कि आपसे ज़्यादा लोगों को दिक्कत होती है। यदि आपको लंबे समय से खांसी या कफ आता है तो आपको इनमें से किसी प्रकार की मेडिसिन या सिरप यूज़ नहीं करनी है। आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। ये कफ या खांसी जल्द ही में आ रही है तो आप इनमें से सिरप यूज़ कर सकते हैं। और खांसी दो प्रकार की होती है, ड्राई कफ और वेट कफ, यानी कि सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। तो इनकी दवाएं, सूखी खांसी के लिए सिरप है एस्कोरिल D+ और बलगम वाली खांसी के लिए सिरप है गिरिलिंटस BM। तो ये दोनों सिरप खांसी वाले पेशेंट यूज में ले सकते हैं और ये सिरप आप गुनगुने पानी से ले सकते हैं। खाने से पहले या खाने के बाद आप इन दवाओं का यूज कर सकते हैं। इन दवाओं से आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं है। दवाओं की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।